गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। एकेएम इलेक्ट्रिकल एचवीएसी में आपका स्वागत है। आज के टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे दो ट्यूबलाइट और एक ब्लास्ट का कनेक्शन कैसे किया जाता है। यानी कि दो ट्यूबलाइट है और एक ब्लास्ट है। ठीक है, तो ये जो है हमारा ट्यूबलाइट जो है 18 वाट का 18 वाट का यानी कि 18 18 यानी कि 18 वाट और 18 वाट का दो हमारा ट्यूबलाइट है। और जो ब्लास्ट जो है हमारा ब्लास्ट ब्लास्ट हमारा 36 वाट या 40 वाट का होता है। 36 वाट चाहे 40 वाट। ठीक है, तो ये जो है ब्लास्ट होता है, यहाँ पर हमने लगाया है। ठीक है ना, 36 वाट और 40 वाट का। देखिए सबसे पहले ब्लास्ट का काम क्या है। ठीक है ना, ब्लास्ट का काम क्या है। तो ब्लास्ट जो है क्या करता है कि हाई वोल्टेज जेनरेट करता है। ब्लास्ट जो है हाई वोल्टेज जेनरेट करता है। तो हाई वोल्टेज जेनरेट करेगा। देखिए, और जो है स्टार्टर का काम क्या है। स्टार्टर का काम जब शॉर्ट सर्किट कराना, ट्यूबलाइट को जलाने के लिए जब शॉर्ट सर्किट कराता है तो हाई एम्पियर जनरेट होता है। तो हाई एम्पियर जब जनरेट होगा तो उसको ब्लास्ट जो है बैलेंस करता है। यानी कि इस प्रकार से हम कहेंगे कि ब्लास्ट का काम जो है हाई वोल्टेज जनरेट करना और हाई एम्पियर को बैलेंस करना, ये ब्लास्ट का काम है। ठीक है, और इसका वायरिंग करते हैं। इसका वायरिंग कैसे होता है, ठीक है ना। तो वायरिंग करने से पहले सबसे पहले आप बात जान लीजिए कि सबसे पहले एक आसान तरीका है। ठीक है ना, आसान तरीका ये है कि देखिए स्टार्टर का काम सबसे पहले कीजिए। स्टार्टर का काम करना क्या है, यानी कि एक टर्मिनल ट्यूबलाइट का एक टर्मिनल ट्यूबलाइट का। ठीक है, दो टर्मिनल यहाँ पर ले लेंगे क्योंकि एक ट्यूबलाइट में दो इधर और दो इधर यानी कि 4 टर्मिनल होते हैं। ठीक है ना, और फिर दो इसमें और दो इसमें यानी कि 2 टर्मिनल हमारा है। तो एक ट्यूबलाइट में 4 टर्मिनल होता है। ठीक है, तो क्या करेंगे कि 2 टर्मिनल से वायर उठाएंगे। ठीक है, और सीधा जो हम स्टार्टर लगाएंगे। पहले सबसे पहले स्टार्टर लगा देते हैं। आपको आइडिया आसान करने के लिए, वैसे करने के लिए लोग कई प्रकार से करते हैं, लेकिन जो है हमको एकदम आपको इजी ट्रिक बता रहे हैं। ठीक है ना, तो इजी ट्रिक बता रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हम क्या करेंगे, स्टार्टर लगा लेंगे। ठीक है, स्टार्टर। तो स्टार्टर जो हम लगाएंगे ये हमारा स्टार्टर हो गया। ठीक है, स्टार्टर। इसमें भी, इस ट्यूबलाइट में भी हम स्टार्टर लगाएंगे। ठीक है ना, स्टार्टर लगा देते हैं पहले यहाँ पर भी। ठीक है, स्टार्टर लगा देंगे। चूंकि देखिए स्टार्टर लगा देंगे तो हमारा ट्यूबलाइट जो है कुछ आसान हो जाएगा इसका वायरिंग करने में। वायरिंग समझ में भी आएगा, वायरिंग आपको समझ में भी आएगा। ठीक है ना, तो यहाँ पर जो है स्टार्टर फिर लगा देते हैं। ठीक है, देख लीजिए स्टार्टर यहाँ पर लग गया। ठीक है, स्टार्टर लग जाता है। ठीक है, ये स्टार्टर हो गया। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ है हमारा फेस और न्यूट्रल। ठीक है ना, फेस और न्यूट्रल सप्लाई चल रहा है। ये फेस है और ये न्यूट्रल सप्लाई चल रहा है। ठीक है ना, तो क्या करेंगे, फेस को उठाएंगे। ठीक है, फेस को उठाएंगे और सीधा एगो ब्लास्ट में ले जाके हम लोग दे देंगे। ठीक है, ब्लास्ट को दे दिए और ब्लास्ट से आउट करना है। तो देखिए ब्लास्ट में क्या होता है, ब्लास्ट में जो है एक सिरे से पावर इन हो रहा है और दूसरे सिरे से आता है, क्योंकि अंदर उसमें कॉपर का ऐसे ऐसे वाइंडिंग किया रहता है। यानी कि एक सिरा पर जो है हम पावर सप्लाई दे रहे हैं और दूसरा सिरे से आउट ले रहे हैं। ठीक है ना, जैसे यहाँ पर एक सिरे पर दिए और ये आउट हम ले रहे हैं, इससे आउट लेंगे। ठीक है, तो अब देखिए ये आउट लेंगे तो क्या करेंगे, जो है हम ट्यूबलाइट के एक टर्मिनल पर फिर इसको ले जाके दे देंगे। ठीक है ना, ट्यूबलाइट के एक टर्मिनल पर हम दे देंगे। अब देखिए क्या करते हैं, और दूसरे सिरे को क्या करेंगे, ये ट्यूबलाइट के दूसरे सिरे में ले आके जोड़ देंगे। ठीक है ना, क्योंकि ये मतलब मान लीजिए कि इधर से सप्लाई चला। ठीक है, और यहां से जो है हम क्या करेंगे, इसको ये ट्यूबलाइट को यानी कि सीरीज कर देना है। ठीक है ना, अब देखिए हमारा बच गया न्यूट्रल। ठीक है, तो न्यूट्रल को उठाएंगे, हमारा ट्यूबलाइट में भी एक पॉइंट बचा हुआ है, तो ये इसको उठाएंगे और सीधा इसको ले जाके ये ट्यूबलाइट में जोड़ देंगे। ठीक है, यहाँ पर हमारा वायरिंग कंप्लीट होता है। ये वायरिंग यहाँ पर कंप्लीट हो गया। ठीक है, ऐसे आप वायरिंग करते हैं तो एकदम 100% सक्सेस हैं। अगर आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ठीक है, तो ये जो है, अब इसका पावर सप्लाई कैसे चलता है ये देखिए। इसका पावर सप्लाई जब कैसे चल रहा है ये आपको देखना है। तो पावर सप्लाई हमारा, जैसे मान लीजिए कि ये फेस आ रहा है। ठीक है, ये फेस चल रहा है, देखिए ध्यान से फेस चलेगा इधर से
अब फेस ऐसे घूम के अभी मैं बताया कि फेस कैसे घूम के आउट हो रहा है, ट्यूबलाइट के जो है हमारा एक टर्मिनल में जाके मिलता है, यहां से टर्मिनल निकलता है, ठीक है ना। ये एक टर्मिनल में अंदर जाता है, अब फिलामेंट के द्वारा अंदर से घूम के जाता है, ठीक है ना। अब फिलामेंट के अंदर से घूम के जाता है, अब फिर आउट होता है जाके स्टार्टर के एगो पॉइंट पर, ठीक है ना। इधर से हम एक पॉइंट से स्टार्टर से होके रिटर्निंग आता है, और फिर जो है फिलामेंट से घूम के होते हुए ये ट्यूब में जाता है, इस ट्यूब से घूमते हुए फिर स्टार्टर के पास जाता है। इधर से हम न्यूट्रल दिए हैं, तो न्यूट्रल भी हमारा इस फिलामेंट से घूमते हुए स्टार्टर के पास आता है। तो जब स्टार्टर के पास ये आएगा और ये आएगा तो क्या होगा, स्पार्क होगा। तो स्पार्क के चलते, जब स्पार्क होता है तो स्पार्क के चलते जो है हाई एम्पियर जनरेट होता है, हाई एम्पियर। तो हाई एम्पियर जनरेट होता है ना, तो उसको ब्लास्ट जो है बैलेंस करता है, बैलेंस करके रखे रहता है, ठीक है ना, बैलेंस करता है। तो बैलेंस इसलिए करता है कि अगर ये बैलेंस नहीं करेगा ना, तो पीछे जो ब्रेकर लगे रहेंगी वो ट्रिप हो जाएंगी। अगर शॉर्ट सर्किट नहीं भी होगा तो ये ट्रिप हो जाएंगे। अगर ब्लास्ट जो अगर सही उसको काम नहीं कर रहा है, जैसे बैलेंस नहीं कर रहा है, अगर एम्पियर को बैलेंस नहीं कर रहा है, तो क्या होगा, ब्रेकर ट्रिप हो जाता है। अब देखिए चौक जो है हाई एम्पियर जनरेट करता है, वो कुछ देर के लिए करता है, मतलब हमेशा के लिए नहीं कि हमेशा हाई एम्पियर जनरेट करता रहेगा, नहीं, कुछ देर के लिए जनरेट करता है। तो जब हाई एम्पियर जनरेट होगा ना, तो क्या होगा, ये ट्यूब के अंदर जो है, ट्यूब के अंदर जो है क्या होता है, फ्लोरोसेंट गैस होता है, ठीक है, फ्लोरोसेंट गैस, ट्यूब के अंदर जो है फ्लोरोसेंट गैस होता है। तो फ्लोरोसेंट गैस होता है तो गैस क्या होता है, चार्ज हो जाता है। तो जब गैस चार्ज हो जाता है तो लगता है कि ट्यूबलाइट जल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारा ट्यूबलाइट का कनेक्शन कंप्लीट होता है। अब ब्लास्ट जो है, एक बात और है कि ब्लास्ट जो है हमारा 36 वाट का है, चाहे 40 वाट का है। स्टार्टर जो है हमारा S2 का, ठीक है, S2 का इसमें स्टार्टर लगा हुआ है, ठीक है। ये बात ध्यान में रखना है कि हमेशा कि मतलब 18 वाट का अगर ट्यूबलाइट होगा तो उसमें S2 का स्टार्टर लगेगा। इसलिए हम आपको बता दे रहे हैं कि क्वेश्चन में कहीं भी इंटरव्यू देने जाइएगा तो आपसे पूछा जाता है कि स्टार्टर कितने वाट का है, ठीक है, स्टार्टर कितना का है, तो स्टार्टर जो है S2 का है, और जो है कितना वाट का जो है ब्लास्ट है या चौक है कितना वाट का है, तो बता दीजिएगा 36 या 40 वाट का, ठीक है। तो ऐसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वायरिंग डायग्राम आपसे बनवाए भी जाएंगे। अगर आप ITI कर रहे हैं तो ITI वाले के लिए भी हमारा चैनल बहुत ही यूजफुल है। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।